अब अगर हम बात करें इसके वेरिएंट से, तो आपको 3 वेरिएंट में देखने के लिए मिल जाती है, कस्टम शेड, कस्टम प्रो एंड कस्टम स्पेशल। तो जो इसका स्टार्टिंग वेरिएंट का प्राइसिंग है वो 3,59,000 से स्टार्ट है एक्स शोरूम, और 3,73,000 एक्स शोरूम तक ये आपको देखने के लिए मिल जाता है।